हेलो गाइस, हेलो गाइस। तो कहाँ पर है? तलवारा घाट, जो कि नया ब्रिज जबलपुर शहर में स्थित है। गाड़ी से आए, हमारी गाड़ी दिखा दो। हमारी गाड़ी नहीं, ये खड़ी है हमारी गाड़ी, बिल्कुल अपने अंदर सेफ्टी से रखा हुआ है। और ये देख लीजिए हमारे पीछे का व्यू, बिल्कुल हाईवे रोड चालू है, गाड़ी जा रही है। अब देखिए बहुत सारे ट्रक निकल रहे हैं हमारे पीछे से, इसे हम बोलते हैं तलवारा घाट। तलवारा घाट ये घाटा बोले की लिखा रहा है। तो बस अभी हम फिलहाल ब्रिज के ऊपर खड़े हैं, आपको ये दिखाने की ब्रिज कितना बड़ा है और कितना डरावना है। ये देखिए पीछे का व्यू, और इसे डेंजर हमारे पीछे आप देख सकते हैं, लगातार गाड़ियां निकल रही हैं। और इसे डेंजर घाट भी कहा जाता है। हाँ, मौत का पुल कहा जाता है। लेकिन तलवारा घाट एकदम हाई फाई बन गया है, आपको अगर नागपुर जाना तो आप यहाँ से जा सकते हैं। बिल्कुल आपको यहाँ पीछे आपको बस लगी हुई मिल जाएगी, बस आपको आना है, यहाँ स्टैंड पे खड़े होना है। मतलब ये स्टैंड देसर रिश्ता नहीं है, बट ये स्टैंड है। आपको यहाँ पे फोटो भी अच्छी आएगी। हाँ, बट फोटो शूट करने के लिए ब्रिज पे बिल्कुल ना आए, क्योंकि हादसे हो सकते हैं, है ना, इसलिए हादसों से बचें। हालांकि हम अपनी सेफ्टी के साथ आए हैं, इसलिए दोस्तों ये करते अपने घर पर ना करें। यहाँ गाड़ी बहुत तेज तेज आ रही है, ये देखिए ये निकले पड़े हैं बहुत तेज। और चलिए दोस्तों, मैं आपको थोड़ा सा आगे का व्यू दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये रहा हमारा तलवारा घाट का पुराना ब्रिज, जो कि नए वाले ब्रिज से ऐसा दिखता है ऊपर से देखने पे। बिल्कुल वहाँ देख सकते हैं आप, कुछ स्कूली बच्चे रोड पार कर रहे हैं। वो देखिए बहुत अच्छी खूबसूरती, बहुत अच्छी खूबसूरती, मतलब और यहाँ पे एकदम गजब अच्छा का नजारा आपको देख सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पर ये देखिए नीचे खेती भी है, और दूर दूर तक देखिए क्या वादियां हैं। ये देखिए ये बिल्कुल लाजवाब। और ये हमारे निशान भाई सामने से व्लॉग शूट करते हुए। हेलो, देखिए व्यू ये मम्मी, यहाँ देखिए नीचे नाव भी चल रही है। अरे यार ये ब्रिज बहुत भयंकर हिलता है यार, ये हमारा दूसरा फ्यूचर। और आप देख सकते हैं बहुत ही काफी अच्छा माहौल है। हालांकि चलिए हम आपको अब दिखाएंगे कि नीचे पुल का रास्ता किधर से है, और हम आपको नीचे पुल के ऊपर जाके दिखाएंगे। तो चलिए आगे दिखाते हैं हम आपको।
close till I get up. Time is barely reaching.